बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था। उस जंगल के बीचों बीच एक सुंदर झील थी। झील का पानी नीला और साफ था, जिसमें रंग बिरंगे कमल खिले रहते थे और आसपास पेड़ों की हरियाली फैली रहती थी। उस झील में बहुत सारे मेंढक रहते थे। वे दिन भर तर तर करते, पानी में उछलते कूदते और खेलते रहते। इन मेंढकों का राजा था भोलू मेंढक। भोलू बूढ़ा हो चला था, पर अब भी सभी उसे बहुत मानते थे, क्योंकि वह न्यायप्रिय, शांत और समझदार था। पर उसकी एक समस्या थी। उसकी टांगों में अब पहले जैसी ताकत नहीं रही। वह दूर तक कूद नहीं सकता था और ना ही शिकार पकड़ सकता था। अब उसे रोज खाना ढूंढना भी कठिन हो गया था। एक दिन भोलू मेंढक झील के किनारे बैठा सोच रहा था, काश कोई होता जो मेरे लिए भोजन ला देता। मैं बस आराम करता और जीवन के बचे हुए दिन चैन से बिताता। तभी झाड़ियों में से एक धीमी आवाज आई, क्यों नहीं मेंढक राजा, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। भोलू चौंक पड़ा। उसने देखा सामने एक लंबा काला सांप बैठा था। उसकी आंखें चमक रही थी और जीभ बार बार बाहर आ रही थी। भोलू डर के मारे कांप गया। डर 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 मतो, मैं तुम्हें खाने नहीं आया। सांप ने धीरे से कहा, मैं तुमसे एक दोस्ती का प्रस्ताव लेकर आया हूं। भोलू अचंभित हुआ। तुम एक सांप होकर मुझसे दोस्ती क्यों करना चाहते हो? सांप ने चालाकी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैं अब बूढ़ा हो गया हूं और पहले जैसी फुर्ती नहीं रही। अब शिकार नहीं पकड़ पाता, भूखा मर रहा हूं। सोचा क्यों ना किसी बुद्धिमान से दोस्ती कर लूं। भोलू सोच में पड़ गया। सांप की आंखें झूठ बोल रही थी, पर उसकी बातें सच्चाई जैसा लग रही थी। अगर तुम मेरी मदद करोगे, भोलू बोला, तो मैं भी तुम्हें झील में रहने दूंगा, पर तुम किसी भी मेंढक को नुकसान नहीं पहुंचाओगे। कसम जंगल देवता की, सांप बोला और जीभ लपलपाता हुआ पीछे हट गया। कुछ दिनों तक सांप ने वाकई मेंढकों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। वह भोलू के लिए छोटे कीड़े मकोड़े ढूंढ कर लाता और बदले में भोलू उसे झील में रहने देता। धीरे धीरे भोलू और सांप की दोस्ती मजबूत होती चली गई। लेकिन झील के बाकी मेंढक बहुत परेशान होने लगे। राजा जी, ये ठीक नहीं है, युवा मेंढक बबलू बोला। सांप हमारा दुश्मन है, चालाक है, धोखा देगा। तुम सब चिंता मत करो, भोलू ने शांत स्वर में कहा। वह अब बदल चुका है। लेकिन बबलू और कुछ समझदार मेंढक चुप नहीं बैठे। उन्होंने सांप की हरकतों पर नजर रखना शुरू कर दिया। एक रात बबलू ने देखा कि सांप झील के किनारे छिपकर एक छोटे मेंढक को खा रहा था। वह तुरंत वापस भागा और भोलू से सब बताया। ये झूठ है, सांप गुस्से से फुफकारा। तुम मुझे झूठा बना रहे हो, क्योंकि मैं तुम्हारे राजा के करीब हूं। भोलू भ्रमित हो गया। उसे ना तो बबलू पर संदेह था और ना ही सांप पर। उसने कहा, मैं खुद नजर रखूंगा। अगर तुमने फिर से ऐसा किया तो तुम्हें झील से बाहर निकाल दिया जाएगा। लेकिन सांप अब और भी शातिर हो गया था। वह अब चोरी छिपे मेंढकों का शिकार करता और सबूत मिटा देता। धीरे धीरे झील के मेंढक कम होने लगे। अब भोलू को भी शक होने लगा था। एक रात भोलू ने सांप का पीछा किया। उसने देखा कि सांप झील के किनारे झाड़ियों में दो छोटे मेंढक को मारकर खा रहा है। भोलू की आंखें फटी की फटी रह गईं। तुमने मेरी दोस्ती का विश्वास तोड़ा, भोलू ने क्रोधित होकर कहा। सांप हंसा, मूर्ख मेंढक, मैं तो सांप हूं, ये मेरी प्रकृति है, और अब तू भी मेरा शिकार बनेगा। सांप फुंफकारते हुए भोलू की ओर लपका, लेकिन भोलू तैयार था। वह छलांग मारते हुए भागा और सीधे उस जगह पहुंचा जहां झील के बाकी मेंढक इकट्ठा थे। भोलू चिल्लाया, सांप ने हमें धोखा दिया। अब वक्त है कि हम सब मिलकर उसे भगाएं। मेंढकों ने मिलकर एक योजना बनाई। वे झील के पास रहने वाले शाही पोर्क्यूपाइन के पास गए, जो जंगल का सबसे बहादुर जानवर था और उसकी कांटों भरी पीठ से सब डरते थे। भोलू ने शाही से कहा, अगर तुम हमारी मदद करो तो हम तुम्हें इस झील का संरक्षक बना देंगे। शाही मान गया। अगली सुबह जैसे ही सांप झील के पास आया, शाही अपनी नुकीली पीठ लेकर सामने खड़ा हो गया। अब तू इस झील में नहीं रहेगा। शाही दहाड़ा और सांप पर झपट पड़ा। सांप डर के मारे फुफकारते हुए भागा और झील को छोड़कर जंगल के दूसरी ओर चला गया। उसके जाने के बाद झील में फिर से शांति लौट आई। भोलू ने सबके सामने अपनी गलती मानी। मैंने एक शत्रु को मित्र समझा,
मेरी गलती से कई निर्दोष मेंढकों की जान गई, पर अब हम सब मिलकर एक दूसरे की रक्षा करेंगे। बबलू को नया राजा बना दिया गया और भोलू ने साही को झील का रक्षक घोषित किया।